आप सभी लोगों का नमस्कार। आपका स्वागत है हमारे चैनल पे। आज की वीडियो में हम लोग एटमबर्ग एरिस मॉडल को रिव्यू करेंगे जो कि मार्बल व्हाइट और डार्क टीकवुड कलर के अंदर आता है। हम दोनों ही मॉडल्स आज आपको दिखाएंगे। हमने अपनी लास्ट वीडियो में एटमबर्ग एरिस स्टारलाइट को रिव्यू करा था, जो वीडियो आप आई बटन पे जाकर देख सकते हैं। एटमबर्ग की पॉपुलैरिटी को देखते हुए हम लोग एटमबर्ग के सभी सीलिंग फैंस, पेडेस्टल फैंस, वॉल फैंस और एग्जॉस्ट फैंस को रिव्यू करते रहते हैं। उन वीडियोस को आप हमारे चैनल पे जाकर देख सकते हैं। एटमबर्ग एरिस और एरिस स्टारलाइट में सिंगल फर्क बस यही है कि स्टारलाइट के अंदर आपको अंडरलाइट मिल जाती है, जो कि 3-in-1 कलर के अंदर आता है। सबसे पहले हमने इंस्टॉल करा एटमबर्ग एरिस को डार्क टीकवुड कलर के अंदर। आप इसे क्लोजली देख लीजिए। अगर बेस की बात करें तो वो ब्लैक कलर के अंदर है, मैट फिनिश है और सेंटर में एटमबर्ग का लोगो है, जो बेसिकली एक एलईडी इंडिकेटर की तरह काम करता है स्लीप मोड के लिए, टाइमर के लिए और जब आप इसकी स्पीड को एडजस्ट करते हैं। इसकी बॉडी कंप्लीटली एबीएस प्लास्टिक की बनी है और इजी टू क्लीन है। पंखा देखने में काफी हैवी ड्यूटी लगता है। अगर यहाँ पर अब हम मार्बल व्हाइट कलर की बात करें तो ये एक कंप्लीट व्हाइट कलर के अंदर है और सेंटर में एक छोटी सी वार्म व्हाइट सी कलर की एलईडी यहाँ पर जल रही है, तो कंप्लीट लुक काफी अच्छा आता है। हमारे काफी सारे कस्टमर्स को इस तरह के फैंस पसंद हैं जो कि कंप्लीट व्हाइट कलर के अंदर हो, तो वो अगर आपकी भी चॉइस है तो आप यहाँ पर डेफिनेटली इस फैन को कंसिडर कर सकते हैं। अगर आप नोएडा में हैं, इस फैन को आप अपने सामने देखना चाहते हैं तो आप हमारे शोरूम को भी विजिट कर सकते हैं। डिस्क्रिप्शन में सारी डिटेल्स आपको मिल जाएगी, या फिर आप ऑनलाइन बाय करने के लिए डिस्क्रिप्शन चेक कर सकते हैं। वहां पे बेस्ट प्राइसेस के आपको बाय लिंक्स मिल जाएंगे। रिमोट यहाँ पर सेम ही मिल रहा है आपको। 1 to 5 स्पीड के ऑप्शंस हैं, बूस्ट मोड है, टाइमर 6 घंटे तक का लगा सकते हैं, एलईडीज हैं और स्लीप मोड में डाल सकते हैं। ये एक आईआर रिमोट है, तो आपको फैन की तरफ रिमोट को पॉइंट करना होगा इसे ऑपरेट करने के लिए। ये एक तरफ तो आसान हो जाता है, जब आपके रूम के अंदर 2 फैंस है एटमबर्ग की तो ईजी हो जाता है दोनों को ऑपरेट करने में। बट आरएफ कंट्रोल ना होने की वजह से आपको फैन की तरफ पॉइंट करना पड़ता है रिमोट को। ये 39 वॉट पावर कंज्यूम करता है अपनी मैक्सिमम स्पीड के ऊपर। इसका इनपुट वोल्टेज काफी अच्छा है, 165 से 285 वोल्टेज के बीच में। ये फैन अपनी स्पीड पर ही चलता है, तो वोल्टेज कम या ज्यादा होगी तभी ये फैन अपनी स्पीड पर चलेगा। आरपीएम यहाँ पर थोड़ा सा कम है, 280 आरपीएम मिल रहा है। एयर डिलीवरी की वैल्यू काफी अच्छी है, 245 cmm। आगे अभी हम इसके बारे में और बात करेंगे। सेकेंड वे जो है जिससे आप इस फैन को कंट्रोल कर सकते हैं वो है एटमबर्ग होम ऐप। उसके अलावा आप एलेक्सा या फिर गूगल असिस्टेंट से भी इस फैन को ऑपरेट कर सकते हैं। हिंदी में भी वॉइस कमांड्स देकर इस फैन को आसानी से कंट्रोल किया जा सकता है। इस ऐप को सेटअप करने में करीबन आपको 1.5 से 2 मिनट का टाइम लगता है टोटल। आप इसे ब्लूटूथ और वाईफाई दोनों से कनेक्ट कर सकते हैं। यूजर इंटरफेस काफी आसान है, आप पहली बारी में ही इस ऐप की सारे फीचर्स को समझ जाएंगे। इसे ऑपरेट करना काफी आसान है और मैं भी आपको रिकमेंड करूंगा कि आप स्मार्ट फैन लीजिए, एटमबर्ग की स्मार्ट फैन आप लीजिए, क्योंकि अब कंपनी ने प्राइस काफी ज्यादा रिड्यूस कर दिया है और एक नॉर्मल रिमोट वाला फैन और स्मार्ट फैन के बीच में डिफरेंस प्राइस का काफी कम रह गया है। वहां पर अक्सर रिमोट हम कहीं रख देते हैं, फिर बाद में ढूंढते रहते हैं रिमोट, पर फोन हमेशा हमारे पास रहता है, तो बहुत ही आसानी से उससे आप इस कंट्रोल कर सकते हैं, कोई भी कंट्रोल कर सकता है। और मैं आपको बताना चाहूंगा कि इसके अंदर सारे IoT फीचर्स भी दिए गए हैं, तो आप रिमोटली भी इस फैन को कंट्रोल कर सकते हैं, कहीं से भी आप इस फैन को कंट्रोल कर सकते हैं। मैं अभी पर्सनली रेनेसा स्मार्ट प्लस जो इसका फैन आता है उसे यूज कर रहा हूं, और जब से मैं उसे यूज कर रहा हूं मैंने शायद ही कभी रिमोट को हाथ लगाया होगा। आप इसके एक बार नॉइस लेवल्स को सुन लीजिए। अब यहाँ पर जो एयर स्पीड रहने वाली है, एयर डिलीवरी रहने वाली है, वो एरिस और एरिस स्टारलाइट मॉडल की एकदम सेम रहने वाली है। उसके अंदर कोई भी डिफरेंस नहीं मिलेगा आपको। इस एटमबर्ग एरिस स्टारलाइट मॉडल की अगर आप कंप्लीट वीडियो देखना चाहते हैं तो वो आप आई बटन पे जाकर देख सकते हैं। हमें उस वीडियो के अंदर भी ये चीज़ काफ़ी ज़्यादा अच्छी लगी थी। इसे डिज़ाइन इस तरीके से किया गया है कि इसका एयर थ्रस्ट जो प्रोड्यूस करता है फैन काफ़ी अच्छा करता है। सबसे पहले हमें ये लगा था कि इसका स्पीड कम है तो हमें हवा इतनी अच्छी नहीं मिलेगी, बट जब इसके नीचे आप बैठते हैं कॉर्नर्स में भी आपको एक अच्छी हवा मिल जाती है और एयर डिलीवरी की वैल्यूज तो काफी अच्छी है ही। तो मैं डेफिनेटली ये फैन आपको रिकमेंड करूंगा। एबीएस प्लास्टिक बॉडी में जितने भी फैंस आजकल आ रहे हैं ना, वो डेफिनेटली एल्यूमिनियम ब्लेड से काफी अच्छे लगते हैं। ये मेरा पर्सनल एक्सपीरियंस है।